भारतीय सेना का एक नौजवान पिलीन से घर जा रहा होता है। पिलीन बर्फीले तूफानों से गुजर रहा होता है। तब ही एक वंग से कुछ टकरा जाता है और उसमें लीकेज हो जाता है। पायलट चेतावनी देता है कि इंजन नंबर 2 बंद होने वाला है और इमरजेंसी लैंडिंग की तैयारी करें। फिर जवान सेट से उठकर एयर होस्टेस को बोलता है कि वो वंग तक जाएगा और लेक्च को रोकेगा। जवान फिसलते हुए वंग के पास पहुंचता है और टीपिंग से लेक्च को बंद कर देता है। फिर पायलट प्लेन को सरकश्त लैंड कर देता है और सभी की जान बच जाती है। लेकिन किसी ने जवान को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।